साइन, इसका अपन ने खोले हेड ब्लॉक। ये रहा इसका कैम, हल्की सी कैम कटी हुई है इसकी, दाग आए हैं कैम में इसके, ये दाग है इसमें। ये चेक करते हैं अपन, चालू करके आवाज़ नहीं आएगी तो चलने देंगे, नहीं डाल देंगे तो फिर। ये हमारा चैन टेस्नर और ये रहे इसके बॉल वगैरह। नए डालते हैं बॉल, हेड की बॉल। ये रहा इसका हेड, गाड़ी मार रही धुआं। इसे डलवाएंगे अपन हेड की बॉल और पिस्टन। ये रहा इसका पिस्टन, स्टैंडर्ड साइज़। इसे डलवाएंगे अपन 25 नंबर का। ये रहा इसका ब्लॉक डल गई, ये डलेगा। बाकी अपन बोरिंग करवा के बाद दिखाते हैं, यदि करेंगे इसकी सही है और